बनास एक नदी है जो मेवाड़ के राज्य से के बीच से होकर के बहती है। उसी पानी से बना हुआ पिंड महाराणा प्रताप। अगर आप उस भावना से जुड़ सके, आपके अंदर कहीं महाराणा प्रताप और चेतक का शौर्य खौल उठा, तो निश्चित रूप से मैं दावा करता हूं कविता आपको पसंद आएगी। निवेदित करता हूं, बहुत विनम्रता के साथ सुनिएगा। पानी है बनास का, इस पानी से तुम तन मन धो लो। इस बहादुरी की धरती में तुम पौरुष की फसलें बोलो। तुम वीर पुत्र हो वीरों के, वीरों जैसे निर्भय डोलो। बस एक धर्म है देशभक्ति, तुम उसके अनुयायी हो लो। है प्यार अगर इस धरती से, तो फिर दोनों बाजू खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की। पहला बंद निवेदित करता हूं। जो सूरज के आगे चलता वो उस रथ का हकवैया था। जो नाव डूबती जाती थी वो उसका प्रबल खिवैया था। उस नर नाहर ने मातृभूमि का पूरा कर्ज उतारा था। राणा प्रताप मेवाड़ गगन पर चमका एक सितारा था। यह उदय सिंह राणा का सुत बचपन से ही अभिमानी था। आकाशी विद्युत सा चंचल यह चक्रवात तूफानी था। जो जन्म लिया अंजनी कोख से वीर व्रती हनुमंता ने, वैसे ही सिंह जना था ये श्री बाई जी जयवंता ने। बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह। नेत्रों में प्रबल प्रभंजन था, नेत्रों में प्रबल प्रभंजन था। माथे पर सूर्य चमकता था। अंतस की आभा से मानो पूरा ही पिंड दमकता था। जो बाल भास्कर भोर प्रहर से प्रतिक्षण बढ़ता जाता है, वैसे ही ये मेवाड़ भूमि का सूरज चढ़ता जाता है। जैसे जैसे भुजदंडों की मछलियां अकड़ती जाती थी, वैसे वैसे मेवाड़ भूमि की चिंता बढ़ती जाती थी। थे चंद विभीषण जो खुद ही गद्दारी का विष्ट होते थे। ये एक समय की साजिश थी, इस साजिश के साक्षी हो लो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। वो दृश्य देखिएगा हल्दी घाटी का। मुगलों के राजा अकबर ने षड्यंत्र रचा, आघाती था, लेकिन प्रताप का तेवर भी तेजाबी था, प्रतिघाती था। अकबर ने राजा मान सिंह को सेनापति बनवाया था। रजपूती सेना के खिलाफ रजपूतों को भड़काया था। रणक्षेत्र बनी हल्दी घाटी, चतुरंग शत्रु अड़ी हुई। उसके खिलाफ थी राणा की बलिदानी सेना खड़ी हुई। इस बीच युद्ध का शंख बजा, रणढोल बजे, मृदंग बजे, घड़ियाल बजे, घन घनन घनन, जुझारू युद्धक जंग बजे। बज उठी तेग तलवार बजी, मुगदर बरछी करवार बजे। बंदूकों की सहनाई जंग, तोपों के मुखर सितार बजे। दो धारी बाजी खंड खंड, छुरियां छम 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 छाप बजी। झन झन झना झन चंद्रहास, दुश्मन की गर्दन नाप बजी। धनुषों की डोरी धन धन, और तीर बोलते सन्न सन्न। घोड़ों की घंटी टन टन, हाथी का घंटा घन घन। अरे सिर कटकर गिर जाते थे पर लोथे ही अड़ती रहती थी, और कहीं विलट ढल से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह। अभी आप इस मानसिकता में नहीं आए हैं। मुझे लग रहा है अभी आप कविता से जुड़े नहीं है। एक पंक्ति पढ़ता हूं, फिर से परीक्षा लेता हूं। सिर कटकर गिर जाते थे पर लोथे ही अड़ती रहती थी, और कहीं विलट धड़ से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी। जिसको भगोड़ देता चेतक, उसका बख्ता कट जाता था। जिसको भाला घुस जाता था, गुब्बारे सा फट जाता था। वो नीले घोड़े का सवार, पंक्ति संभाल लेना, वो नीले घोड़े का सवार तूफान दिखाई देता था। जिस ओर निकल जाता चेतक, शमशान दिखाई देता था। बहुत अच्छा, वाह वाह वाह। जिस ओर निकल जाता चेतक, शमशान दिखाई देता था। जिस ओर निकल जाता चेतक, शमशान दिखाई देता था। टप टप टपाक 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 टप टप टपाक। पंचायत सुनाई देती थी, चेतक दिखता थोड़ी ना था, बस ताप सुनाई देती थी। क्या बात है, वाह वाह वाह। क्या चित्रण किया है, वाह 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 वाह। ताप सुनाई देती थी। भारत माता की।
बहुत अच्छा, वाह वाह वाह। लोथे ही अड़ती रहती थी, क्या बात है, कहीं वाह। बिलक धड़ से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी। जिसको भगोड़ देता चेतक उसका बख्तर कट जाता था, जिसको भाला घुस जाता था गुब्बारे सब फट जाता था। वो नीले घोड़े का सवार तूफान दिखाई देता था, जिस ओर निकल जाता चेतक शमशान दिखाई देता था। टप टप टपाक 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 पदचाक सुनाई देती थी। चेतक दिखता थोड़ी ना था, बस टाप सुनाई देती थी। भाई बहुत अच्छे अंजाम भाई, क्या बात है। उस नीले घोड़े का कौतुक, उस नीले घोड़े का कौतुक देखो, अपनी आंखें खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की भैरव बन गया त्रिशूल और दोधारी चंडा बन बैठी। रक्त बीज बन गए मुगल, दोधारी चंडा बन बैठी। बैरी को तक्षक से प्रताप, फुंकार बन गया था चेतक। थी सूखी घास मुगल सेना, अंगार बन गया था चेतक। पंक्ति संभाल लेना, फिर हिम्मत करता हूं। थी सूखी घास मुगल सेना, अंगार बन गया था चेतक। मुगलों की अभिमानी घुड़की, सुनना मेरे भाई मिश्र, मुगलों की अभिमानी घुड़की पल में पुकार हो जाती थी। जब तक वो अल्लाह कहते थे तलवार पार हो जाती थी। बैरी को तक्षक थे प्रताप, फुंकार बन गया था चेतक। थी सूखी घास मुगल सेना, अंगार बन गया था चेतक। मुगलों की अभिमानी घुड़की पल में पुकार हो जाती थी। जब तक वो अल्लाह कहते थे तलवार पार हो जाती थी। बैरी के सर पर था चेतक, हाथी के ऊपर था चेतक, आंखों के आगे था चेतक, छाती के भीतर था चेतक। छल में चेतक, छल में चेतक, ढल में चेतक, बल में चेतक। लोहू की नदियां बहती थी, नदियां की कलकल में चेतक। पानी पर चेतक दौड़ रहा, चेतक चलता अंगारों में। पानी पर चेतक दौड़ रहा, चेतक चलता अंगारों में। वाणी पर चेतक डोल रहा, चेतक घुस गया विचारों में। क्या बात है, वाह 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 वाह। चेतक घुस गया विचारों में। अरे राणा पर होता वार अगर, दादा कविता के पारखी बैठे हैं, यहाँ तक चल करके आए 70 वर्ष की अवस्था में। प्रणाम करता हूँ बनारस को जो कविता सुनना जानता है। राणा पर होता वार अगर तो तुरंत झुकाई देता था, यदि यहाँ डूब जाता चेतक। क्या बात है, वाह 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 वाह। राणा पर होता वार अगर तो तुरंत झुकाई देता था, यदि यहाँ डूब जाता चेतक तो वहां दिखाई देता था। मेवाड़ विजय के रास्ते में खुद का तन रोड़ा बना दिया। पंक्ति फिर संभालना, मेवाड़ विजय के रास्ते में खुद का तन रोड़ा बना दिया। चेतक योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। क्या बात है, वाह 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 वाह। साथ नहीं दे रहा आप लोग, साथ नहीं दे रहा बनारस। दोनों हाथ उठाकर भारत माता की नमः पार्वती पते। गंगा मैया की। बैरी को तक्षक थे प्रताप, फुंकार बन गया था चेतक। थी सूखी घास मुगल सेना, अंगार बन गया था चेतक। मुगलों की अभिमानी घुड़की पल में पुकार हो जाती थी। जब तक वो अल्लाह कहते थे तलवार पार हो जाती थी। हाथी के सिर पर था चेतक, बैरी के ऊपर था चेतक, आंखों के आगे था चेतक, छाती के भीतर था चेतक। पानी पर चेतक दौड़ रहा, चेतक चलता अंगारों में। वाणी पर चेतक डोल रहा, चेतक घुस गया विचारों में। राणा पर होता वार अगर तो तुरंत झुकाई देता था, यदि यहाँ डूब जाता चेतक तो वहां दिखाई देता था। मेवाड़ विजय के रास्ते में खुद का तन रोड़ा बना दिया। चेतक योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। क्या बात है, वाह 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 वाह। चेतक कहता रणचंडी से, चेतक कहता रणचंडी से, वीर रस की जो भाषा होनी चाहिए, ओज की जो भाषा होनी चाहिए। चेतक कहता रणचंडी से, आओ अपना खप्पर धो लो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की बाघ मुक्त नीली आंधी। नीले रंग का था चेतक। जो नौजवान दोस्तों ने उसका चित्र न देखा हो, इतिहास न पढ़ाओ, बताने की कोशिश करता हूं। थी बाघ मुक्त नीली आंधी, मर्जी से पांव उठाता था। राणा के एक इशारे पर
चेतक फौरन मुड़ जाता था। बैरी सेना के सागर में चेतक तैराकी करता था, जाते जाते मुड़ जाता था, बेहद चालाकी करता था। अरे जिसकी छाती पर चेतक की तगड़ी टापे पड़ जाती थी, उसके सीने में भाले सी दोनों टांगे गड़ जाती थी। था तभी अचानक, पंक्ति फिर संभालना, था तभी अचानक मान सिंह हाथी असवार नजर आया। राणा के संग चेतक की भी आंखों में खून उतर आया। गद्दार, ठहर जा, पूर्ण हुए सब पाप तुम्हारे लगते हैं। तू भूल गया रण कौशल में हम पाप तुम्हारे लगते हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह। तू भूल गया रण कौशल में हम बाप तुम्हारे लगते हैं। बहुत आभार, मन जीत लिया आप लोग। बहुत जरूरत विधि पसीने। भाई पूरा सदन हाथ उठा के एक बार तालियां बजा के अभिनंदन करे भाई अजय अंजाम जी का। बहुत शानदार काव्य पाठ। इस चक्कर में मैं भूल जाता हूँ। थी बाग मुक्त नीली आंधी मर्जी से पांव उठाता था, राणा के एक इशारे पर चेतक फौरन मुड़ जाता था। बैरी सेना के सागर में चेतक तैराकी करता था, जाते जाते मुड़ जाता था, बेहद चालाकी करता था। तभी अचानक मान सिंह हाथी असवार नजर आया। राणा के संग चेतक की भी आंखों में खून उतर आया। राणा कोई कौतुक करते इससे पहले वह घूम गया। अगली टांगों का प्रबल भार हाथी का मस्तक चूम गया। आघात अश्रु का भारी था, सहकर हाथी लड़खड़ा उठा। इतने में राणा का भाला विद्युत जैसा गड़गड़ा उठा। गद्दार, ठहर जा, पूर्ण हुए सब पाप तुम्हारे लगते हैं। तू भूल गया रण कौशल में हम पाप तुम्हारे लगते हैं। मच गई खलबली मुगलों में, मच गई खलबली मुगलों में, मच गई खलबली मुन्नों में। राणा का शोर उठा घनघोर समर के अंधकार में, जैसे कोई भोर उठा। आगे करुणा का सागर है, इस करुणा में थोड़ा रो लो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। राणा चेतक के साथ बहुत बहुत शानदार कविता। वाह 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 वाह। अंतिम बंद पढ़ता हूं, विदा लूंगा। मन के साथ विदा कर देना। बनारस ने जो स्नेह दिया जिंदगी भर भूलूंगा नहीं। सुखदेव भाई सुनिएगा, अंतिम बंद सुनिएगा, साथ दीजिएगा। राणा के प्रबल प्रहारों का न तोड़ दिखाई देता था, न हल्दी घाटी में चेतक का जोर दिखाई देता था। संख्या बल में अकबर का दल राणा के दल से भारी था। हजारों घाव लगे थे पर राणा का हमला जारी था। घिर गया श्रगालों में नाहर, राणा को संकट बूझ गया। पर एक लिंग का हथिपूत दोधारी लेकर जूझ गया। इतने में झाला पहुंचे। झाला और राणा का विग्रह एक जैसा था। जब एक जैसे वर्दी पहन लेते थे, सैनिक वर्दी, तो कोई अंतर नहीं कर पाता था। इतने में झाला पहुंचे। बोले राणा प्रस्थान करो, तुमसे कल को आशाएं हैं, कुछ उसका भी तो ध्यान करो। राणा बोले रण में झाला मैं इंच इंच कट सकता हूं, पर पैच भवानी तुलजा की मैं कभी नहीं हट सकता। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह। पर पैच भवानी तुलजा की मैं कभी नहीं हट सकता हूं। तब एक लिंग का नाम लिया, देखो शपथ। झाला बोले दुश्मन का वार लिया खुद पर, होकर लथपथ। झाला बोले इनको मैं धूल चटा दूंगा, देखो तुम कल के मंगल को। झाला ने कसम दिलाई तो राणा चल निकले जंगल को। बढ़ते बढ़ते राणा मग में 21 गज का नाला आया। चेतक का तन था लस्त पस्त, लेकिन जैसे ज्वाला आया अपनी पूरी ताकत समेत चेतक फल्लांग लगा बैठा। राणा की रक्षा करने को अंतिम छलांग। हाय हाय। उस नील अश्व ने स्वामी भक्ति का पाठ सभी को सिखा दिया। करवट लेकर बेजान शीश राणा चरणों में टिका दिया। चेतक मेरे बेटे भैया, हाँ लाल वीर चीत्कार उठा। चेतक को बाहों में भरकर वो घायल शेर पुकार उठा। चेतक तेरी बलिदान कथा
हिंदुस्तान भी गाएगा, गाएंगे श्याम नारायण भी, हर नौजवान भी गाएगा।